Welcome back again, friends. Now, in this lecture, we are going to discuss about the functions of hormone auxin. We have discussed about that how auxin was discovered, how it synthesizes, and what is the bioassay of auxin. Now, in this lecture, we will look at all the functions of auxins. Okay, so the first function that we can see here is that the function of auxin is apical dominance. Now, what is the meaning of apical dominance? Apical means apex and dominance means that it dominates. Okay, you can see two pots here, in that two plants are there. In one plant, the apex is short and you can see more branching, lateral branching. But here, apex is long and you see less lateral branching. So, the meaning of this thing is that, as we know that auxin is formed at the apical region. Okay, so when apex, auxin is formed, it increases the growth of apex. And because of that, the lateral branches do not grow. But if we cut the apex, what will happen is this. The leaves, the lateral branches, the leaves in the lateral branches increases, lateral branching increases. But if apex is there, then lateral branching, the formation of lateral branching will not take place. So this is apical dominance and auxin is responsible for that. That's why in gardens, okay, we cut or the gardeners cut the tips. So because of that, the plants become more dense. Jo plant ka branching hai, wo badh jati hai. Iski wajah se plant kya hai, ghana dikhta hai. So this is the phenomena of apical dominance and is regulated by auxin. Okay. Second function of auxin is cell elongation. As we have seen that when auxin accumulates on one side, okay, it bends the plant on the other side. How it is doing it? By enlarging the cell enlargement. So this is the function of auxin, and auxin does perform this by proton efflux. Proton efflux. Okay, when proton concentration is increases, okay, it induces the formation of more cell wall, and because of that, the size of the cell increases. Okay, getting it? So this is our cell. Okay, this is the cell wall of our cell, and this is the cell membrane. When auxin is there, it increases the length of the cell wall, and because of that, what's happening? The plant bends on one side. Okay, so this is second function of auxin. Apart from this, the other function of auxin is fruit set. Fruit set means what is, see, you can see that there are so many flowers on a plant, but whether these flowers will become fruit or not, so this is known as fruit set, that a flower is becoming fruit or not. So this is regulated, this thing is regulated by auxin. Okay, so if auxin is there, so it will lead to the formation of fruit from a flower. If less auxin is there, auxin is not there, not formed because of some or the other reason, then flower will not become the fruit. We see in many trees or in many plants that so many flowers are there, but they do not lead to the fruit. All the flowers do not lead to the formation of fruit. So this happens naturally, that all fruit flowers cannot become fruit. Okay, but farmers use this auxin to induce the formation of fruit, as there are so many flowers and they want all the flower to become fruit. So they spray the auxin, and because of that, flower become fruit. So this is one of the example, one of the function of the auxin. Okay, then other function of auxin is tropic movement. As we have seen, and the first thing that Darwin observed is phototropism, movement because of light. So when the auxin is there, it induces the movement in the plants. Okay, plants cannot go from one place to another place, but their branching, okay, their formation of their root, kis direction mein hoga, kaisa hoga, wo kaun regulate karta hai? Auxin regulate karta hai. So auxin controls the tropic movements in the plant
in that there is phototropism, there is movement due to light, that is known as phototropism, there is gravotropism due to gravity, okay, gravotropism is there. Apart from this, there is hydrotropism due to water, movement of roots towards water, that is hydrotropism. And there is another movement, that is thigmotropism, because of touch. So this, all these movements, you know very well about all these movements. All these movements are regulated by auxin. Okay, so tropic movement is one of the very peculiar function which is carried out by auxin. Apart from this, there is another function that is known as xylem formation. Xylem, the function of xylem in a plant is that it is transporting the water. So when water transport is taking place through the xylem, the formation of xylem is induced by auxin. Okay, so xylem, or we can say root formation. Root formation, because roots are responsible for the transport or uptake of water. Okay, apart from this xylem formation, there is one more thing that is known as adventitious root formation. Adventitious root formation. Adventitious root. What is the meaning of adventitious roots? Adventitious roots are those roots which are forming from, not from the radical, forming from any other part except radical. Radical se grow karne wali roots jo hai, wo alag hoti hai. Okay, they are primary root, secondary root. Okay, adventitious roots are those types of roots which are not coming from the radical, not arising from the radical. So that is known as adventitious roots. हम देखते हैं कि हम एक गुलाब की इस कली लेके आते हैं और उसको फिर हम जमीन में लगा देते हैं, वो जो है ग्रो करके पूरा प्लांट बन जाता है. तो इन दैट देयर इज नो रेडिकल. सीड में रेडिकल होता है, वहां तो कोई रेडिकल नहीं है कटिंग में. सो वहां पर क्या होगा, जब ऑक्सीजन के साथ में ऑक्सीजन जब वहां पर बनेगा तो क्या करेगा, रूट फॉर्मेशन कराएगा. एंड दैट रूट्स आर अराइजिंग फ्रॉम व्हाट, नॉट फ्रॉम द रेडिकल, एनी अदर पार्ट ऑफ द प्लांट, दैट इज नोन एज एडवेंटिटियस रूट. तो एडवेंटिटियस रूट फॉर्मेशन कौन कराता है, ऑक्सीजन कराता है. ठीक है, सो ये एक फंक्शन हुआ जो कि ऑक्सीजन करवा रहा है. देन अगला फंक्शन है इसका, ये एब्सिशन को रोकता है. एब्सिशन का मतलब होता है कि प्लांट से जब पत्तियां गिरती हैं, फल गिरते हैं, ये फ्लावर गिरता है, ये सब क्या है, एब्सिशन है, कि जब वो धीरे-धीरे मैच्योर होगा और गिर जाएगा. सो दिस इज नोन एज एब्सिशन. तो ये एब्सिशन को रोकता है, या हम बोल सकते हैं कि अगर सपोज किसी प्लांट पर हमें चाहिए कि वो हमेशा हरा भरा रहे, पत्तियां उस पर लगी रहे, तो क्या होता है, या फ्लोरिस्ट भी यूज करते हैं ऑक्सीजन को ताकि उनके जो फ्लावर पॉट है या जो प्लांट है उसके ऊपर जो है पत्तियां लगी रहे, गिरे नहीं. ठीक है, उसका जो है एब्सिशन ना हो. ओके, तो ये इनहिबिट करता है एब्सिशन को, या हम बोल सकते हैं इट प्रिवेंट्स प्री मैच्योर. कभी कभी क्या होता है कि बिना मैच्योर हुए लीव्स और फ्रूट्स जो है गिर जाते हैं, और हम चाहते हैं कि फ्रूट और लीफ जो है लगे रहे प्लांट पर, पहले ना गिरे, समय से पहले ना गिरे. तो इट प्रिवेंट्स प्री मैच्योर फॉलिंग ऑफ फ्रूट्स एंड व्हाट, लीव्स. ओके, सो दिस इज द फंक्शन ऑफ ऑक्सीजन. ओके, एब्सिशन को रोकता है. हमने एक एब्सिसिक एसिड नाम का हार्मोन भी पढ़ा है, मतलब ये कि ऑक्सीजन उसके अपोजिट काम करता है. एब्सिसिक एसिड एब्सिशन कराता है, कराता होगा, देखेंगे हम क्या फंक्शन है. बट इनहिबिट, ये क्या कर रहा है, ऑक्सीजन इनहिबिट कर रहा है, दैट्स व्हाई इट इज ग्रोथ प्रोमोटर, एंड दैट इज एब्सिसिक एसिड इज ग्रोथ इनहिबिटर. ओके, लेट्स कम टू द अदर फंक्शन ऑफ ऑक्सीजन, दैट इज पार्थेनोकार्पी. नाउ पार्थेनोकार्पी क्या है, पार्थेनोकार्पी एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें ये होता है कि एक फ्लावर, ठीक है, या ओवरी हम बोलेंगे, ओवरी जो है फ्रूट बन जाती है बिना फर्टिलाइजेशन. फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो सीड फॉर्मेशन नहीं होगा, या हम बोल सकते हैं फ्रूट विदाउट सीड, फ्रूट जिसमें कि सीड ना हो, फ्रूट विदाउट सीड क्या कहलाती है, फिनोमेना क्या कहलाता है, पार्थेनोकार्पी. अब हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिनमें बहुत सारे सीड निकलते हैं. फॉर एग्जाम्पल वाटरमेलन है, पपाया है,
या हम बोल सकते हैं कि बनाना होता है, अगर बनाना में फ्रूट सीड होगा तो हमें क्या होगा, उसे खाने में प्रॉब्लम आएगी. सेम वे देर इज वाटरमेलन, इन दैट सो मेनी सीड्स आर देयर. सो कई बार लगता है ना कि यार खाना है कि इससे बीज निकालना है, करना क्या है इसका, ये फल का, तो हमें उस खाने में इरिटेशन होती है. सो बिकॉज ऑफ दैट क्या इंड्यूस किया गया, पार्थेनोकार्पी एक फिनोमेना नेचुरली भी पाया जाता है, हम इसे इंड्यूस भी कर सकते हैं बाय स्प्रेइंग ऑक्सिन. सो नेचुरली भी प्लांट्स में पाया जाता है और हम इसे इंड्यूस भी कर सकते हैं. सो दिस फिनोमेना इज दैट इन विच सीड इज नॉट देयर बट फ्रूट इज देयर. सो फ्रूट इज फॉर्म्ड विदाउट फर्टिलाइजेशन, दैट इज पार्थेनोकार्पी एंड इट इज वेरी कॉमनली नोन इन बनाना. बनाना में ये पाया जाता है. ठीक है, तो ये एक फंक्शन है ऑक्सिन का. पार्थेनोकार्पी और भी अलग अलग हॉर्मोन्स के फंक्शन है, हम देखेंगे आगे, बट ऑक्सिन से भी हम पार्थेनोकार्पी को प्राप्त कर सकते हैं, पार्थेनोकार्पिक प्लांट बना सकते हैं. ऑक्सिन के पार्थेनोकार्पी के अलावा ऑक्सिन का अगला फंक्शन है ये इथाइलीन को बनाता है. अब आप सोचेंगे सर इथाइलीन तो एक ग्रोथ इनहिबिटर है और ऑक्सिन तो ग्रोथ प्रमोटर है, तो भाई ये तो हमने बोला कि ग्रोथ प्रमोटर इनहिबिटर है. नेचर में या प्लांट्स जो है वो अपने तरीके से काम करेंगे. तो ऑक्सिन क्या होता है, कई बार या मैंने पहले भी बताया है कि ऑक्सिन हायर कंसेंट्रेशन पर ग्रोथ को इनहिबिट करता है. तो ऑक्सिन की जब कंसेंट्रेशन बढ़ेगी तो इथाइलिन फॉर्मेशन कराता है और इथाइलिन ग्रोथ को रोकती है. ठीक है, ये एक इंटरप्ले है बिटवीन टू हॉर्मोन्स. एक हॉर्मोन अकेले कभी भी काम नहीं करता, ये दूसरे हॉर्मोन्स के साथ मिलकर, क्योंकि देखो एक अकेला हॉर्मोन रेगुलेट नहीं कर सकता, देयर आर अदर हॉर्मोन्स आल्सो. सो दिस इज अ इंटरप्ले बिटवीन, दिस इज अ गुड एग्जांपल ऑफ इंटरप्ले बिटवीन टू हॉर्मोन्स. सो इथाइलिन फॉर्मेशन जो है ऑक्सिन एट हाई कंसेंट्रेशन, ऑक्सिन जब हाई कंसेंट्रेशन में होता है तो क्या करता है, इथाइलिन फॉर्मेशन कराता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि ग्रोथ रुकती है. अब इथाइलिन के फंक्शन क्या क्या है वो अपन देखेंगे, कि ऑक्सिन अगर ज्यादा बढ़ रहा है तो इथाइलिन बना रहा है, इथाइलिन क्या काम करता है ये हम देखेंगे. तब इथाइलिन के बारे में पढ़ेंगे तब इथाइलिन के फंक्शन देखेंगे, हम वहां फिर से समझेंगे कि भाई ऑक्सिन देखो बढ़ रहा है इसकी वजह से इथाइलिन बढ़ रहा है, कैसे इथाइलिन बढ़ रहा है ये भी हम देखेंगे, और फिर क्या क्या हमें रिजल्ट क्या क्या उसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा वो भी हम देखेंगे. तो अभी फिलहाल सिर्फ ये कि ऑक्सिन का फंक्शन है इथाइलिन को बनाना. ओके, इसके अलावा ऑक्सिन क्या करता है, प्लांट्स में फ्लावरिंग करवाता है. अब देखो यहां पर और यहां पर अंतर है. फ्रूट सेट कराने का मतलब है कि फ्लावर से फ्रूट बनाना, फ्लावरिंग करने का मतलब ये है कि शूट पर, शूट टिप पर, स्टेम पर बड को, बड्स होती है, बड को फ्लावर में करना, क्योंकि बड क्या होता है, लीफ भी बन सकती है, बड ब्रांच भी बन सकती है, तो बड से फ्लावर ही बने. ये डिसीजन कौन करवा रहा है, ऑक्सिन करवा रहा है. अब हम अगर ऑक्सिन को एक पर्टिकुलर मात्रा में या कंसेंट्रेशन में देंगे तो क्या होगा कि ऑक्सिन कुछ प्लांट्स में फ्लावरिंग इंड्यूस करा सकता है, और ये हमारे लिए फायदेमंद है. क्यों फायदेमंद है, ज्यादा फ्लावर होंगे ज्यादा फ्रूट बनेगा, है ना. तो कुछ प्लांट्स हैं जैसे कि एग्जाम्पल है लीची, एक एग्जाम्पल है लीची, ओके, दूसरा एग्जाम्पल है इसका पाइनएप्पल, पाइनएप्पल एग्जाम्पल है इसका. इन सब में क्या होता है, ये जो है ऑक्सिन फ्लावरिंग कराता है लीची और पाइनएप्पल, तो इसका हम यूज कर सकते हैं, है ना, इन फ्लावर्स को बनाने के लिए. फिर हम देख सकते हैं भाई ऑक्सिन फ्रूट सेट भी करवाता है. तो फ्रूट सेट जो है ऐसा जरूरी नहीं है कि हर प्लांट में ऑक्सिन फ्रूट सेट करवाता है. देयर आर डिफरेंट डिफरेंट हॉर्मोन्स एंड डिफरेंट डिफरेंट इन डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स डिफरेंट डिफरेंट हॉर्मोन्स कैन इंड्यूस द फ्रूट सेट. फॉर एग्जाम्पल अगर हम ऑक्सिन की बात करें फ्रूट सेट के लिए, तो ऑक्सिन जो है ये टोमेटो में करवाता है, इसमें कराता है टोमेटो में ये फ्रूट सेट करवाता है, इसकी स्टडी की गई है ना. तो इस तरह से फ्लावरिंग और फ्रूट सेट ये जो है ऑक्सिन करवा सकता है. इसके अलावा हमने बात की थी जब इंट्रोडक्शन में हमने देखा था कि ऑक्सिन के जो सिंथेटिक टाइप्स है वो ग्रोथ को इनहिबिट करते हैं, दे कैन एक्ट एज अ डिफोलिएंट, है ना. अब सारे प्लांट्स में ऐसा नहीं होता कि ऑक्सिन डाला और डिफोलिएशन हो जाएगा. क्या होता है डिफोलिएशन, डिफोलिएशन याद करिए, डिफोलिएशन क्या होता है, जब पेड़ पे से पत्तियां गिर जाती हैं, दैट इज नोन एज डिफोलिएशन. ओके, सो ऑक्सिन अगर सिंथेटिक ऑक्सिन है, मैंने नाम पहले भी बताया था और हम यहां भी देखेंगे क्या नाम है, 2,4-D, 2,4-D एंड 2,4-5-T.
ये दो सिंथेटिक ऑक्सिन है, क्या है इनके नाम, 2,4 डाइक्लोरोफिनॉक्सीएसिटिक एसिड एंड 2,4,5 ट्राइक्लोरोफिनॉक्सीएसिटिक एसिड। ये दोनों हार्मोन क्या करते हैं, ये इनका यूज किया जाता है एज अ डिफोलिएंट, है ना, डिफोलिएंट की तरह यूज किया जाता है, और या हम बोल सकते हैं हम इन्हें वीडिसाइड की तरह यूज करते हैं। सपोज मैंने कोई फार्मर है, उसने कोई क्रॉप लगाई है और उसके अंदर मान लीजिए कि ऐसी कोई प्लांट ग्रो कर गया जो कि अनवांटेड है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, वीडिसाइड या हर्बिसाइड, हर्ब्स बोलते हैं, वीड्स बोलते हैं। तो इट कैन एक्ट एज अ वीडिसाइड और हर्बिसाइड इन सम प्लांट्स, किन में करेगा, इट विल एक्ट एज अ डिफोलिएंट इन फॉर डिफोलिएंट फॉर डाइकोट प्लांट्स, इसके लिए करेगा ये डाइकोट प्लांट्स के लिए इट विल एक्ट एज अ डिफोलिएंट। अब एक और चीज यहां जानने वाली ये है कि 2,4,5-T का उपयोग यूज लीगली बंद कर दिया गया है। क्यों बंद कर दिया गया है, क्योंकि 2,4,5-T जो है ये ह्यूमंस के लिए और दूसरे एनिमल्स के लिए घातक है। इट कैन एक्ट एज अ कार्सिनोजेन, ये कैंसर का कारण हो सकता है, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि क्योंकि ये सिंथेटिक ऑक्सिन है, सिंथेटिक केमिकल है, ये इतनी जल्दी नेचर में डिकम्पोज नहीं होते, ये प्रेजेंट रहते हैं और फिर हमारे खाने में भी हमारे साथ आएंगे, इसलिए 2,4,5-T को जो है पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। इट इज नॉट लीगल टू यूज 2,4,5-T। सेकेंड थिंग, 2,4,5-T इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मिसकैरियज ऑल्सो एंड सम लीवर डिजीजेस। ओके, मिसकैरियज क्या होता है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी 2,4,5-T गोज इन द बॉडी ऑफ फीमेल इन सम कंसेंट्रेशन, देन इट विल लीड टू द डेथ ऑफ द फिटस, दैट इज नोन एज मिसकैरियज। ओके, फीटस की डेथ हो जाती है। सो एक फंक्शन है ऑक्सिन का कि वो वीडिसाइड की तरह काम करता है, उनमें 2,4,5-T एक है पर उसका यूज बंद कर दिया गया है। 2,4-D को हम यूज करते हैं, 2,4-D आज भी यूज किया जाता है एज अ डिफोलिएंट, ठीक है, इन डाइकॉट प्लांट्स, मोनोकॉट्स में नहीं किया जाता है, डाइकॉट्स में यूज किया जाता है। ओके, सो दीज आर सम फंक्शंस ऑफ ऑक्सिन। वी हैव डिस्कस्ड ऑलमोस्ट ऑल द फंक्शंस, लाइक फर्स्ट इज एपिकल डोमिनेंस, सेल एलोंगेशन, फ्रूट सेट, ट्रॉपिक मूवमेंट सारे, जाइलम का फॉर्मेशन, एडवेंटिटियस रूट का फॉर्मेशन कराता है, ये एब्सिशन को रोकता है, एब्सिशन के अगेंस्ट काम करता है, ये पार्थेनोकार्पी भी इंड्यूस करता है, ये एथिलीन फॉर्मेशन कराता है ज्यादा कंसेंट्रेशन में, ये फ्लावरिंग करवाता है लीची में और पाइनएप्पल प्लांट्स में, इसके अलावा ये वीडिसाइड की तरह भी काम करता है। अब अगर मैं ये जानना चाहता हूं एक और चीज है यहां पर कि ऑक्सिन भाई कितने कंसेंट्रेशन पर क्या काम करता है, किस तरह से हम पता करेंगे कि भाई ये ज्यादा कंसेंट्रेशन पे काम कर रहा है, कम कंसेंट्रेशन पे काम कर रहा है, क्या ऑप्टिमम कंसेंट्रेशन है इसकी, तो इसके लिए हम एक टेस्ट करते हैं, दैट टेस्ट इज नोन एज एवियना कर्वेचर टेस्ट। क्या कहलाता है, एवियना कर्वेचर टेस्ट, कर्वेचर टेस्ट। ये टेस्ट का मतलब क्या है, देखो कर्वेचर का मतलब हो रहा है कितना बेंड हो रहा है, ठीक है। सो ऑक्सिन डाली जाती है, ठीक है, एवियना इज अ मोनोकॉट प्लांट, ओके, उसमें ऑक्सिन हम अपने हिसाब से कंसेंट्रेशन अलग अलग डाल के देखते हैं कि वो कितनी बेंडिंग शो करता है, जितनी कंसेंट्रेशन बढ़ाने पर बेंडिंग शो करता है, फिर और बढ़ाने पर कम शो करता है। तो इसके लिए हम क्या है, इस चीज को हम एक ग्राफ से समझ सकते हैं कि भाई ये जो ग्राफ है, एक तरफ तो हम क्या देखेंगे कितना बेंडिंग हो रही है, कितने कंसेंट्रेशन पर हो रही है, तो यहां हम देखते हैं कंसेंट्रेशन, क्योंकि ये हमारे हाथ में है, कंसेंट्रेशन एक्स एक्सिस पे लिखा, यहां हमने लिखा कितना कर्वेचर है, तो उसके लिए हम एंगल ले लेते हैं थीटा, कितने डिग्री से वो बेंड हुआ। तो क्या होगा भाई, कंसेंट्रेशन बढ़ाने पर बेंडिंग बढ़ती है, बढ़ती है, बढ़ती है, और फिर कंसेंट्रेशन बढ़ाने पर बेंडिंग घटती है, ये हम देख रहे हैं। तो यहां पर इससे ये मालूम पड़ता है कि कोई भी हार्मोन, ठीक है, हर एक हार्मोन के लिए एक पर्टिकुलर बायो ऐसे टेस्ट होती है, वो हम देखेंगे किसके लिए कौन सी होती है, जैसे ऑक्सिन के लिए होती है एवेना कर्वेचर टेस्ट। तो इस तरह से हमने देखा कि कितना बेंडिंग हुआ, कंसेंट्रेशन बढ़ाने पर बेंडिंग बढ़ती है और फिर धीरे धीरे कम हो जाती है, ठीक है, इस तरह से हम बायो ऐसे कर सकते हैं। तो ये बात हुई हमारी ऑक्सिन की। अगले हमारे हम देखेंगे कि कौन सा हॉर्मोन है और उसके किस तरह से डिस्कवरी, फंक्शन, ये सब चीजें हम बायोसिंथेसिस अगले लेक्चर में अगले हॉर्मोन का देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच, गुड बाय।